बिल्ली जब किसी पर ट्रस्ट करती है तो वो अपना सबसे वल्नरेबल लम्हा यानी सोने का वक्त उसी के करीब गुजारती है। अगर बिल्ली आपके पास आकर सो रही है तो यकीन मानिए ये उसकी सबसे बड़ी वफादारी है। कई लोग समझते हैं कि बिल्ली सिर्फ खाने के लिए आती है, लेकिन स्टडीज ये साबित करती हैं कि अगर खाना न भी हो तो भी बिल्ली अपने मालिक के साथ वक्त गुजारती है। बिल्ली खतरा महसूस होने पर अपने मालिक को वार्न भी करती है और वो आपके घर की भी हिफाजत करती है। अगर आपकी बिल्ली भी आपके साथ वफादार है तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में अपनी बिल्ली के लॉयल्टी मोमेंट्स जरूर शेयर करें।